Lead story this hour, there's a massive protest going on in the national capital by the Bharatiya Janata Party outside the Ghazipur landfill site. This ahead of Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal's visit. He was scheduled to visit this landfill site at around 10:30 p.m. but he has still not arrived there as BJP leaders are there protesting. As you can see, they're raising slogans against the Aam Aadmi Party and Mr. Kejriwal. They're saying that the Aam Aadmi Party should be ashamed. They're also attacking the Aam Aadmi Party. Now, the main political face-off that's currently happening is about these landfills. There are three landfills in the national capital. The tallest one is the one in Ghazipur, and these protests are happening right outside that landfill. The BJP has been ruling the municipal corporation, which is responsible for clearing these landfills. The BJP has been ruling this municipal corporation for more than a decade now, and the Aam Aadmi Party has been alleging that the BJP has not been able to bring down these landfills, and they have clearly failed at bringing down these landfills, is what the Aam Aadmi Party has been claiming. So that's why Mr. Arvind Kejriwal was going to arrive here at the Ghazipur landfill site. Now, in response to that, the BJP staged a protest, and they say that we have not been able to clear these because the Aam Aadmi Party blocked our funds. The Delhi government, the Aam Aadmi Party that's in the Delhi government, they've blocked our funds. They've not cleared our funds to bring down these landfill sites, and that's why we're protesting. The BJP also claims that Aam Aadmi Party leaders and Mr. Kejriwal never really make visits to these landfills on other days, but they're only doing these ahead of the elections. For context, the municipal corporation elections are due in the national capital. They're likely to be held in the first week or in the first half of December. So all of this political high voltage drama comes ahead of that. The Aam Aadmi Party BJP face-off has been going on the landfill issue, which seems to come across as the most major issue that these municipal corporation elections will be fought on. These are landfills that are almost the height of the Qutub Minar and the Taj Mahal. And over the years, in 2019, there was 280 lakh tons of legacy waste at these three landfills. By September this year, it has been brought down to 203 lakh tons, which is that it has been brought down by close to 27%. But there were deadlines to bring these down by 25% and by 50% by this year, by last year. But those deadlines have been missed. And the next deadline to bring these down completely is in 2024. So that's why just two more years for those deadlines to bring down these landfill sites completely. Remember, these are sources of pollution. They also pollute the groundwater. They're constantly stinking, making the life of the people who live around them extremely unpleasant. They have to live around this, the smell of these landfills every single day. And the Aam Aadmi Party has been alleging that right now there are only three landfills. They're going to be increased to 16. 16 more landfills are going to come up in the national capital, is what the Aam Aadmi Party is claiming. They are saying that they've seen official MCD documents that say that the BJP is planning to come up with 16 more landfills in the national capital, and they say that the BJP is planning to make Delhi a garbage capital. On the other side, the BJP is saying that we have no such plans of bringing up 16 more landfills, and they say this is just lies and misinformation that the Aam Aadmi Party has been spreading. They say that we have to first apply for land and only then we can bring up more landfills, and that's a process that we have not started at all, and this is just misinformation. That's what the BJP has been saying. So the BJP really saying that this is political drama that Mr. Kejriwal's visit comes in the backdrop of. They're saying they're spreading false information on landfills, and they're also saying that they are not able to clear these landfills because the Aam Aadmi Party is not releasing their funds. Now, close to 250 crores have been put in accounts to bring down these landfills by the three municipal corporations of the capital. All the municipal corporations have put in a combined 250 crores to bring down these landfills, to completely bring them to zero by the year 2024. But the problem remains that even though legacy waste has been brought down by biomining, there has been work done on biomining for sure. That's why the legacy waste has come down by 27%. But the problem is the fresh waste that's being getting added in the national capital. Close to 50% of the waste that Delhi generates every single day gets added up in one of these landfills. And as you can see, there's a standoff sort of between these protesters and the Delhi police. As our reporter Vedant was just reporting, saying that the Delhi police can also detain some of these leaders, as the police is saying that the protest is getting out of hand. Hello.
Alright, so that political standoff, as you're seeing that the Delhi police is trying to control that crowd, control those protesters, and the Delhi police has also said that the situation is getting out of control, the protests are really getting out of control at this point. But let's understand why the BJP is protesting outside the Ghazipur landfill site from a BJP leader itself. We have Mr. Jay Prakash joining us, who is a Delhi BJP leader, sir. The BJP has been in power in the MCD for more than a decade, and still these landfills have not been completely brought down. So why is the BJP protesting today against the Aam Aadmi Party? The Aam Aadmi Party, of course, is holding the BJP responsible for these since they've been in power. देखिए आम आदमी पार्टी का राज पिछले 8 साल से दिल्ली के अंदर है और दिल्ली के अंदर जो कूड़े के पहाड़ हैं ये पिछले 14 वर्षों में नहीं हुए, ये पिछले 30-40 साल से कूड़े के पहाड़ बनते जा रहे हैं। लेकिन दिल्ली के अंदर नगर निगम का काम है जो कूड़ा घर से निकलता है, गली से निकलता है, उसको ढलाव घर तक पहुंचाना और ढलाव घर से उस कूड़े को लैंडफिल तक पहुंचाना। लैंडफिल का जो कूड़ा होता है उसके निस्तांतरण के लिए राज्य सरकार की जिम्मेदारी बनती है। पिछले 8 साल में अरविंद केजरीवाल सरकार ने इन कूड़ों का निस्तांतरण हो इसके लिए 1% भी काम नहीं किया, बल्कि नगर निगम का फंड रोक लिया। अगर नगर निगम अच्छा काम नहीं कर रहा होता तो ये कूड़ा गलियों में होता, और अब वो कह रहे हैं कि हमने 16 नई लैंडफिल और बना दिए हैं। हम ये पूछना चाहते हैं वो 16 लैंडफिल कौन सी है, उनकी वो सूची दे, वो सूची भी नहीं दे रहे। आज दिल्ली के मुख्यमंत्री, जिनको अभी एनजीटी ने 900 करोड़ का जुर्माना लगाया इसलिए क्योंकि वो दिल्ली की स्टेक होल्डर, तीनों कूड़ों को पहाड़ों को लेकर के एनजीटी ने दिल्ली सरकार पर 900 करोड़ का जुर्माना क्यों लगाया, क्योंकि वो अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं सकते। तो दिल्ली सरकार के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आज कूड़े के पहाड़ पे जाकर के क्या ड्रामा दिखा रहे हैं। दिल्ली की सरकार ये बताए कि ये कूड़े के पहाड़ कम हो, नगर निगम तो भारत सरकार के सहयोग से तीनों कूड़े के पहाड़ों को लगभग 20 से 25 मीटर कम किया है, थर्मल मशीनें लगाई हैं, सेग्रीगेशन किया जा रहा है और उस कूड़े का सदुपयोग किया जा रहा है, एनर्जी प्लांट लगाए जा रहे हैं। दिल्ली सरकार ने उसमें क्या सहयोग किया? दिल्ली सरकार का सहयोग जीरो है। वो अपनी फेस को छुपाने के लिए, फेस सेविंग करने के लिए, लोगों को बरगलाने के लिए और झूठी 16 साइटों बताने के लिए जा रहे हैं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी उनका विरोध कर रही है। दिल्ली सरकार जब तक अपनी भूमिका ये नहीं बताएगी कि इनको कम करने में उनका क्या सहयोग है, उनका विरोध जारी रहेगा। सर, पर एमसीडी में तो भारतीय जनता पार्टी है और एमसीडी की रिस्पांसिबिलिटी है दिल्ली के कूड़े को, कूड़े का समाधान लाना और इन पहाड़ों को नीचे लाना, पर हम उस पर आते हैं। अभी हमारे साथ जुड़ रहे हैं आम आदमी पार्टी के एमसीडी इंचार्ज, दी इंचार्ज फॉर दी एमसीडी इलेक्शंस ऑफ दी आम आदमी पार्टी, मिस्टर दुर्गेश पाठक। मिस्टर दुर्गेश पाठक, इट्स यू जस्ट हर्ड मिस्टर जयप्रकाश सेइंग दैट देव नॉट बीन एबल टू ब्रिंग डाउन दीज लैंडफिल्स कंप्लीटली बिकॉज यू आर नॉट क्लियरिंग देयर फंड्स। व्हाट्स योर रिस्पॉन्स टू दैट? मैं तो पहली बार दुनिया में शायद सुना है इस तरह की बात है कि एमसीडी की जिम्मेदारी है कूड़ा की सफाई करना, कूड़े का निस्तारण करना, कूड़े के पहाड़ ना बन पाए दिल्ली के अंदर, और ये कह रहे हैं जी ये काम आप क्यों नहीं कर रहे हो। मतलब ये तो बड़ी इंटरेस्टिंग है। 15 साल से दिल्ली की जनता ने इनको मैंडेट दिया, बहुत ज्यादा मैंडेट दिया। इनकी ड्यूटी थी दिल्ली के अंदर कूड़ा साफ हो। आज दिल्ली के अंदर एक एक गली आप देख लीजिए, और खुद मेरी बात ना माने, अब प्रधानमंत्री का सर्वे है, स्वच्छता सर्वे, 45 शहरों में से 35वें स्थान पे दिल्ली आई है। एक एक गली गंदी है, हर चौराहे पे कूड़ा पड़ा हुआ है, कूड़े के पहाड़ बने हुए हैं, 16 कूड़े के पहाड़ों के इनका प्लान बनाने का है। मुझे तो ये नहीं समझ में आता है कि दिल्ली की जनता जब आज बगावत को कर चुकी है, दिल्ली की जनता आज उनसे पूछ रही है कि भाई ये कूड़े क्यों नहीं साफ हुए। 15 साल तो बहुत समय होता है। आप सोचिए कि इन कूड़े के पहाड़ साफ करने में 1200 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च कर चुके हैं और कुछ नहीं हुआ अभी तक। सारा का सारा पैसा इनका करप्शन में जा रहा है, सारा का सारा पैसा ये लोग खा ले रहे हैं। तो बुरा, बहुत बुरा हाल है। दिल्ली की जनता आज इनसे जब हिसाब मांग रही, दिल्ली की जनता आज इनसे प्रश्न पूछ रही है, तो इनके पास कोई रास्ता नहीं है सिर्फ भागने के। और जैसे कि आम आदमी पार्टी भी कह रही है कि बीजेपी पावर में रही है एमसीडी में सालों तक, तो अब ये रिस्पांसिबिलिटी आप ये कैसे मांग सकते हैं कि आम आदमी पार्टी ने क्या किया, क्योंकि रिस्पांसिबिलिटी तो एमसीडी की है इस कूड़े का समाधान लाना, इन पहाड़ों को नीचे लाने का। तो अब आप रिस्पांसिबिलिटी आम आदमी पार्टी से कैसे मांग सकते हैं जब आप सालों से एमसीडी को होल्ड करते हैं और आप एमसीडी में पावर में हैं? देखिए, आम आदमी पार्टी साथी दिल्ली सरकार दिल्ली की जनता को बरगलाने का काम बहुत सहजता से और आसानी से करना चाहती है। मैं दिल्ली के आम आदमी पार्टी के लोगों से पूछना चाहता हूं कि 8 साल से तो आपकी भी दिल्ली में सरकार है, नगर निगम का काम है कूड़े को गली से उठाना, घर से उठाना, ढलाव घर से उठाना
उसको लैंडफिल तक पहुंचाना, लैंडफिल का जो कूड़ा होता है उसके निस्तांतरण के लिए दिल्ली सरकार को सहयोग करना होता है। पिछले आठ साल से जब से दिल्ली में अरविंद केजरीवाल सरकार आई है, निगमों को पैसों को काटा गया, जो निस्तांतरण करने के लिए हम आउटसोर्स करते हैं उनको पैसों को रोका गया। मैं पूछा था जो डैम्स हेड का जो पैसा है वो दिल्ली सरकार ने क्यों रोका, आज भी आपसे हमारे को 13,000 करोड़ रुपया लेना है, अनेक मदों में पैसा लेना है, तो दिल्ली सरकार अपनी जिम्मेदारी से क्यों भाग सकती है। और मुझे ये बताया दुर्गेश पाठक जी कि एनजीटी ने दिल्ली सरकार पर 900 करोड़ का जुर्माना क्यों लगाया? अगर दिल्ली सरकार की जिम्मेदारी नहीं है तो आप कोर्ट में जाते, लेकिन आप ना कोर्ट में गए ना आपने उसको को जवाब दिया। 900 करोड़ का जुर्माना अगर दिल्ली सरकार पर लगता है, इसका अर्थ है कि दिल्ली सरकार उतनी ही जिम्मेदार है। नगर निगम बखूबी काम कर रही है। अगर दुर्गेश पाठक जी के घर के बाहर कोई कूड़ा पड़ा है तो फोटो खींच के भेजे, मैं उसको उठवा दूंगा। दिल्ली की गलियों में कोई कूड़ा नहीं है, घरों में कोई कूड़ा नहीं है। ढलावघर हमने 500 से ज्यादा कम करे हैं। ये कूड़ा लैंडफिल पे है और लैंडफिल पे कूड़ा पूरी दिल्ली से आता है। दिल्ली के अंदर 10,000 मीट्रिक टन कूड़ा निकलता है, उसको निस्तांतरण करने का हमने काम खड़ा किया है। 7,000 मीट्रिक टन कूड़ा रोज हम निस्तांतरित कर रहे हैं और भी आगे हम योजनाएं बना रहे हैं, लेकिन दिल्ली सरकार अपनी जिम्मेदारी से भाग नहीं सकती। जी दुर्गेश पाठक, मिस्टर जयप्रकाश कह रहे हैं कि काम हुआ है, पहले 2019 में 2,080 लाख टन लेगेसी वेस्ट था, अब ये कम होकर इस साल के सितंबर में 2,003 लाख मेट्रिक टन हो चुका है। अब वो कह रहे हैं कि हम इसको पूरी तरह से नीचे नहीं ला पा रहे हैं क्योंकि आप लोग हमारे फंड्स रिलीज नहीं कर रहे हैं। और हम देख पा रहे हैं कि जो दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उन्होंने भी एक लेटर लिखा था कि जो पेंडिंग फंड्स हैं एमसीडी के वो आप रिलीज कीजिए, जो दिल्ली गवर्नमेंट जो रिलीज सकती है, जो उनके अंडर हैं ये फंड्स, वो रिलीज करने के लिए दिल्ली एलजी ने भी लेटर लिखा था। तो उस पर आपका क्या रिस्पांस है कि आप लोग जो फंड्स ब्लॉक कर रहे हैं, जो बीजेपी कह रही है और एमसीडी कह रही है, जिसकी वजह से वो ये काम आगे नहीं कर पा रहे? देखिए, बड़ा मैं जयप्रकाश जी की बातों से सुन रहा था, मुझे बड़ी हंसी आ रही थी। आज ये दिल्ली देश की सबसे गंदी राजधानी शहर बना हुआ है, और ये मैं नहीं कह रहा, खुद प्रधानमंत्री जी के सर्वे में पिछले 10 साल के 15 साल के 20 साल के सर्वे उठा लीजिए, जब से स्वच्छता सर्वे हो रहे हैं हर सर्वे में बॉटम 10 में दिल्ली का नंबर आता है। पिछली बार इस बार 45 शहरों में 37वें स्थान पे हैं। तो पूरी दिल्ली के अंदर ये कहने की जरूरत नहीं है, कोई सर्वे नहीं चाहिए, कोई कुछ नहीं चाहिए, हर गली के अंदर चाहिए। जयप्रकाश जी अपने वार्ड के अंदर घूम लें, जयप्रकाश जी किसी अनऑथराइज कॉलोनी के अंदर घूम लें, जयप्रकाश जी किसी चौराहे के अंदर घूम लें, उनको कूड़ा दिख जाएगा, उनको पता चल जाएगा। उनका मन करे बुधनगर आ जाए, मैं उनको दिखा दूंगा, अपने विधानसभा के अंदर दिखा दूंगा, और जितनी जगह वो कहेंगे उतनी जगह दिखा दूंगा। वो टाइम मैं आपके चैनल से कह रहा हूँ, जिस दिन भी उनका मन करे तक चलने टाइम, उनको हम कूड़ा ही कूड़ा पूरा दिल्ली के अंदर दिखाएंगे, पहली चीज। दूसरी चीज, इन्होंने कहा कि हमने दिल्ली सरकार ने फंड रोक दिया, मुझे लगता है दुनिया में शायद पहली ऐसी बात होगी कि जहां पे ये कहा जाता है कि भाई फंड हमने रोक दिया। देश जो है वो संविधान से चलता है, देश जो है वो फाइनेंशियल कमीशन की रिपोर्ट के आधार से चलता है। कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि स्टेट गवर्नमेंट का फंड सेंट्रल गवर्नमेंट रोक दे, सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट जो है वो नगर पालिका या किसी का फंड रोक ले, या इसी तरह से ग्राम पंचायतों का फंड कोई भी रोक सके। सर, पर ये तो दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर, दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने भी कहा है कि फंड्स रोके गए हैं और जो पेंडिंग फंड्स है वो रिलीज कीजिए, तो ऐसा नहीं है कि नहीं हुआ है? दिल्ली के एलजी ने भी लेटर लिखा है। नहीं नहीं, एलजी साहब कौन है आपको सबको पता है, भारतीय जनता पार्टी के अपॉइंटी है, जो भारतीय जनता पार्टी कोर्ट के अंदर केस चल रहा है आज तक एक डॉक्यूमेंट ये क्यों नहीं देते हैं? अगर ये पैसे की बकाया की बात करते हैं तो क्यों नहीं दे पाते? 2017 में इन्होंने कहा था कि हम सेंट्रल गवर्नमेंट से फंड लेके आएंगे, मुझे बताएं सेंट्रल गवर्नमेंट ने 1 रुपए इनको दिया है? कोई देता नहीं। आपको पता है कूड़े के पहाड़ साफ करने में 1200 करोड़ रुपए खर्च कर चुके हैं ये लोग, एक कूड़े का पहाड़ 1 इंच इधर से उधर नहीं हुआ है। ये बस फैला देते हैं और फिर कहते हैं हम चौड़ाई बढ़ा देते हैं, कहते ऊंचाई कम कर दी। देखिए दिक्कत ये है, 15 साल से हम तो बड़ा खुला इनको कहते हैं, आप आ जाओ हमारे स्कूल देख लो, अस्पताल देख लो, हमारी बिजली का पूरा सिस्टम हमने कैसे ठीक किया वो देख लो, आके देखो, तो आपकी हिम्मत है तो आके देखो, आप कूड़े के पहाड़ के ऊपर भी चर्चा कर लो, आप भाग क्यों रहे हो? आज मुख्यमंत्री आ रहे हैं, अगर आपके अंदर दम है तो आप आ जाओ यहाँ पे, दिखा के जाओ मुख्यमंत्री को, ब्रीफ करो कि आपने क्या किया 15 साल के अंदर। आपके अंदर हिम्मत नहीं है क्योंकि पूरी दिल्ली आपसे सवाल पूछ रही है कि कूड़े क्यों। आज देश के और राज्य हैं वो ठीक हो सकते हैं, दिल्ली क्यों नहीं ठीक हो सकती? क्योंकि दिल्ली के अंदर जो लोग शासन में भारतीय जनता पार्टी 15 साल से आप एक इंस्टीट्यूशन के अंदर,
जी मिस्टर जयप्रकाश, आप हमें अगर बता पाएं, 15 साल से बीजेपी एमसीडी को रूल कर रही है दिल्ली में, तो कितने पैसे खर्च हो गए हैं इन 3 लैंडफिल्स को नीचे लाने में, और तब भी नीचे नहीं आई हैं। जो डेडलाइन है वो अगले साल की है 2 लैंडफिल्स के लिए, और गाजीपुर लैंडफिल के लिए 2024। तो कितने पैसे अभी तक खर्च हुए हैं, और क्या 2024 तक ये तीनों लैंडफिल्स नीचे आ जाएंगी, ये आप हमें बताइए, अगर बीजेपी पावर में रहती है एमसीडी में तो। देखिए, मैं अपने मित्र को याद दिलाना चाहता हूँ कि दिल्ली नगर निगम के तीनों एमसीडी के जो बकाए के लिए मेरे नेतृत्व में तीनों मेयर मुख्यमंत्री के घर के बाहर 13 दिन तक धरने पर बैठे थे, जिसमें हमने 4 दिन भूख हड़ताल की थी, और हम अपना हिसाब लेके गए थे, और हमने मुख्यमंत्री जी से ये कहा था, या तो हमें अंदर बुला लीजिए या आप बाहर आ जाइए और हिसाब कर लीजिए, अगर हमारा बकाया नहीं है तो आप हिसाब हो जाएगा, हिसाब कोई आगे डिमांड ही नहीं करेगा, और हमारा लेना है तो आप दे देना, लेकिन मुख्यमंत्री जी अपने घर के बाहर 1 दिन भी नहीं आए, एक बात। दूसरा, दिल्ली के मुख्यमंत्री जी से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि भाई आपको एनजीटी ने जुर्माना क्यों लगाया, उस पर इनका कोई जवाब नहीं है। अभी दिल्ली की बात कर रहे हैं दुर्गेश जी, मैं पूछना चाहता हूँ कि दिल्ली के सड़कों में गड्ढे क्यों हैं, जब बारिश आती है तो जलभराव क्यों हो जाता है, आप बताओ ना, गंदा पानी पीने को क्या मिलता है, स्कूलों में कमरे बनाने को आप स्कूल क्रांति कहते हैं। और रही बात कूड़े के पहाड़ों की, जब से देश के अंदर मोदी सरकार आई है तीनों कूड़े के पहाड़ों पर ट्रमल मशीनें लगाई गई हैं, ट्रमल मशीनों के माध्यम से थोड़ा सेग्रीगेशन हो रहा है और कूड़े के पहाड़ों को कम किया जा रहा है, लेकिन आपने क्या सहयोग किया पिछले 8 साल के अंदर, 0 सहयोग। उससे पहले शीला दीक्षित की सरकार रही, उनका 0 सहयोग। तो नगर निगम का कमाई का साधन नहीं है, नगर निगम सेवा का माध्यम है, हम दिल्ली की जनता को मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध कराते हैं। सुबह 6 बजे हमारा सफाई कर्मचारी जमीन पर आकर के शहर को साफ करता है, उसके बाद दिन में दोपहर में आम आदमी के लोग कूड़ा डाल करके जान के दिल्ली को गंदा दिखाते हैं, ऐसे दिल्ली चलने वाली, अगर आप इस तरह का प्रोपेगंडा करोगे तो दिल्ली ऐसे नहीं चलेगी, दिल्ली चलेगी सहयोग से। आपने 8 साल से नगर निगम का कोई सहयोग नहीं किया, आपने पिछले 8 साल से भारत सरकार के ना कोई सहयोग दिया ना कोई सहयोग दिया, आप टकराव की राजनीति करना चाहते हैं। दिल्ली की सेवा करनी है तो मिलकर काम करना पड़ेगा, ये कूड़े के पहाड़, आपके घर से भी कूड़ा निकलता है, वो कूड़ा निकल के कहाँ जाएगा, लैंडफिल पे ही जाएगा, क्योंकि गली के अंदर तो हम कूड़ा रहने नहीं देंगे, आपके घर के बाहर तो हम कूड़ा रहने नहीं देंगे, लैंडफिल पर उस कूड़े का निस्तांतरण ठीक से हो। दिल्ली सरकार ने उसमें नगर निगम का क्या सहयोग किया, और रही बात कूड़े के पहाड़ों को कम करने की, तो लगातार योजना बन रही है, काम हो रहा है, और हम आने वाले समय में तीनों के कूड़े के पहाड़ों को कम करेंगे। मिस्टर दुर्गेश पाठक, एक जो एलिगेशन है बीजेपी की, वो कह रहे हैं कि पूरे साल कभी कोई पॉलिटिकल लीडर्स इन लैंडफिल्स पर नहीं जाते हैं, हमने खुद रिपोर्ट्स की और लोगों से बात की है, वो कहते हैं कभी कोई एमएलएज कोई मिनिस्टर्स इन लैंडफिल्स पर नहीं आते हैं, पर इलेक्शंस जब आने वाले हैं एमसीडी के दिसंबर में तो ये विजिट्स हो रही हैं, तो ये प्रोटेस्ट हो रही हैं, इस पर आपका क्या रिस्पॉन्स है, कि ये सब पॉलिटिकल ड्रामा है क्या इलेक्शन से पहले? देखिए, मैं तो सिंपल, भारतीय जनता पार्टी एमसीडी में है, आप एक सिंपल सा प्रश्न का आंसर पूछ रहे हैं हम कि भाई कूड़े का आपने अब तक ठीक क्यों नहीं किया, कूड़े के पहाड़ बन गए, पूरी दिल्ली के अंदर कूड़ा कूड़ा हो चुका है, मोदी जी के सर्वे में सबसे फिसड्डी है, इसका आप जवाब दीजिए। 15 साल से आप एक इंस्टीट्यूशन को हेड कर रहे हैं, अब तो 2014 से मोदी जी की भी सरकार है सेंट्रल गवर्नमेंट में, 7-8 साल से उनका भी सहयोग आपको मिल रहा है, मैं जानना चाहता हूँ कि आज इतना समय बहुत होता है, अब टाइम आ नहीं है कि आप किसी और के ऊपर ब्लेम गेम करेंगे कि इससे सहयोग नहीं मिला, उससे सहयोग नहीं मिला, उससे सहयोग नहीं मिला। भाई सीधी सी चीज ये है, 15 साल से आप एक इंस्टीट्यूशन को हेड कर रहे हैं, 15 साल से आप एक काम बताइए आपने क्या किया, आपका मेन काम है कूड़े की सफाई करना, आप उसमें पूरी तरह फेल हुए, आप मानिए इस बात को, इधर उधर जिम्मेदारी इधर उधर करने से नहीं होगा, भाई हम स्कूल की जिम्मेदारी लेते हैं, दिल्ली की कोई स्कूल अगर खराब है आप हमें बताइए हम उसको ठीक करेंगे, कोई अस्पताल खराब है आप हमें बताइए हम ठीक करेंगे, हम जिम्मेदारी लेते हैं। मिस्टर दुर्गेश पाठक, जस्ट माय लास्ट क्वेश्चन टू यू, इफ द आम आदमी पार्टी कम्स टू पावर, आम आदमी पार्टी कह रही है हम पावर में आए तो हम इन लैंडफिल्स को नीचे ले आएंगे, तो कितने साल में आप लोग इन तीनों लैंडफिल्स को नीचे ले आएंगे, अगर आम आदमी पार्टी पावर में आती है कितने साल में ये कम्प्लीटली खत्म हो जाएंगे तीनों लैंडफिल्स? एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी कैलकुलेशन बताता हूँ, दिल्ली के अंदर लगभग 1000 मीट्रिक टन के आसपास कूड़ा डेली प्रोड्यूस होता है, और जो डेली प्रोसेस है वो लगभग 40% डेली प्रोसेस कर पाते हैं, ये जो अभी इन्होंने जो मशीनें लगाई हैं ट्रॉमर मशीन या जो कुछ भी है,
इससे सिर्फ 40% प्रोसेस होता है। तो अभी भी अगर आप देखो जो पहले से जो कूड़ा है वो कूड़ा पड़ा हुआ है और साथ ही साथ नया कूड़ा उसके अंदर इजाफा हो रहा है। ये इनका आंकड़ा है, ये मैंने नहीं बनाया, ये एमसीडी का आंकड़ा है, एमसीडी की ऑडिट रिपोर्ट में ये लिखा हुआ है, ये नहीं मैं पढ़ रहा हूँ। नंबर वन। नंबर दो चीज ये है कि भाई सिंपल सी कैलकुलेशन है कि पास इतना कूड़ा है, आपको प्रोसेस करने के लिए इतनी चीजें लगानी पड़ेंगी, अपने आप चीजें ठीक हो जाएंगी। दूसरी चीज, खुद इनकी म्युनिसिपैलिटी है भोपाल के अंदर, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया, भोपाल से सीखेंगे। चेन्नई के अंदर बड़ा अच्छा काम हुआ, उनसे सीखेंगे। देश दुनिया में बहुत सारी जगहों पे अच्छा काम हुआ, उनसे भी सीखेंगे। तो कितने कितने साल में ये लैंडफिल्स पूरी तरह से नीचे आ जाएंगी अगर आम आदमी पार्टी पावर में आती है, तो क्या आपका प्रॉमिस है? कितने ट्रॉमर मशीनें हैं, सारी चीजें करेंगे, लेकिन कम से कम 1 से 2 साल के अंदर इसको हम साफ कर देंगे। तो वो डेडलाइन तो बीजेपी की भी है, बीजेपी की भी डेडलाइन है, एमसीडी की करंट डेडलाइन है कि 2024 तक ये तीनों लैंडफिल्स नीचे आ जाएंगी। नहीं मैम, हो नहीं सकता। 2019 में मनोज तिवारी ने कहा था 2 साल के अंदर खत्म कर देंगे। इसी तरह से मीडिया पे डिबेट हुई थी, आपने मेरे को अपने चैनल पे बुलाया था, जयप्रकाश जी थे या इनके कोई सहयोगी थे, सबने कहा था 2 साल के अंदर खत्म कर देंगे। वो साल कहां गया? नहीं गया कहीं पे। अरविंद केजरीवाल जी जो कहते हैं वो करते हैं। अगर हमने कहा है पूरा साफ करेंगे, हम आपको साफ करके बताएंगे, आपको टाइमलाइन भी देंगे कब तक साफ करेंगे। जी, the आम आदमी पार्टी क्लेमिंग दैट इफ दे कम टू पावर दीज लैंडफिल्स विल बी क्लियर्ड इन जस्ट अराउंड 1 to 2 ईयर्स। थैंक्स वेरी मच जेंटलमैन फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन दैट डिस्कशन। वेल, द बीजेपी इज डेडलाइन, द एमसीडी इज डेडलाइन करंटली इज 2024 टू ब्रिंग डाउन द गाजीपुर लैंडफिल। अर्लियर 25% रिडक्शन एंड 50% रिडक्शन डेडलाइंस हैव बीन मिस्ड, एंड द डेडलाइन फॉर भलसवा लैंडफिल वॉज अर्लियर जून दिस ईयर, but it has now been pushed to next year. Now these protests are currently going on. Let's go across to Vedant, who's joining us from the ground, who's at the protest site. Vedant, what's the status of the protests right now? Are you seeing them going down at all, or are they still increasing or at the same scale? Police had barricaded the road, but we saw protesters in fact jumping the barricade, and in fact what is separated the Aam Aadmi Party karyakartas from the BJP karyakartas. So really, as we say, never a dull moment really in Indian politics. So here, you see the Aam Aadmi Party karyakartas gathered on the other side of the barricade of the BJP karyakartas here. Remember, as Durgesh Pathak was also mentioning in the discussion that you were just having, multiple, the one thing that the Aam Aadmi Party said was that only 58 lakh metric ton of garbage has been cleared in 15 years. The MCD opposes this claim, saying that these are baseless allegations and that this 58 lakh tons of garbage, this has been cleared only in 2.5 years. That is what the BJP says. So of course these are claims and counterclaims. But what we must also remember, just to put tomorrow, and something that has come up earlier as well, that the MCD poll and the Gujarat poll are likely to coincide. So this is just what you see on the screen right now is a glimpse of the high voltage, high stake battle that we are likely to witness if the Gujarat and MCD poll actually coincide. This is a glimpse of that. Because remember, the MCD polls really are a prestige battle for the Aam Aadmi Party. Remember, the BJP has been at the helm of the state for the past 15 years. And, as the BJP spokesperson and his show was also mentioning, that we've seen how the BJP in a civic body and the Aam Aadmi Party, they've come into conflict multiple times in multiple issues. The Rohingya issues are one of them. The liquor policy is one of them. The Delhi government schools really are one of them. So the Aam Aadmi Party, and as we have seen, the very next government is very impeded all of the Aam Aadmi Party party decision. The Aam Aadmi Party says that he's trying to, in a sense, trying to overrule the elected representatives of Delhi. So that is really the context in which this is happening. So as you can see, where the Aam Aadmi Party karyakartas saying that the BJP has been in power. Remember, the bio mining and mining process was ordered by the top green court of the country back in 2019. And the legacy base has been reported to come down only by 27%.
And what was also interesting to see, Priyanshi, here that Jaiswal is also gathered here. Jaiswal is also questioning again Arvind Kejriwal. This is the first time we saw the great party visit these lands in many a time. But this is the first time in recent memory, really, that the Gandhi Chief Minister is visiting these sites and in fact, not the incident shows that Arvind Kejriwal may not, in fact, come to these lands at any time soon. Just that going, getting out of hand really. And as I mentioned, Arvind Kejriwal is doing the Gujarat tomorrow. So, you know, is the BJP going to make it tougher for the Aam Aadmi Party if the Gujarat polls and the civic polls coincide? So all of that are big political questions right now. And as I said, this is just a glimpse of what you will see in December. If the Gujarat Right, Vedan, just a glimpse of what we'll see in the run-up to those polls. But through these protests, at least those garbage, those mountains of garbage of Delhi are at least getting some attention of our political leaders. But we hope it goes well beyond these protests and just this political attention and goes on to actual work to bring down these garbage mountains that are as tall as the Taj Mahal and the Qutub Minar. Mr. Kejriwal is expected at the Ghazipur landfill site anytime soon as the BJP is continuing their protests. We'll get you the latest right after this very short break.